हाय गाइस, ऐसा गलती आप लोग कभी नहीं कीजिएगा। अगर आपके पास गाड़ी है तो ऐसा गलती कभी नहीं कीजिएगा, वरना आपका भी गाड़ी का स्टार्टर मोटर इस हाल में हो जाएगा। तो ये वीडियो को लास्ट तक बने रहे फ्रेंड, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। फ्रेंड इसका कारण जो है, ये स्टार्टर मोटर जलने का कारण क्या है? कभी भी गाड़ी आपका एयर लॉक ले लिया है, फिर भी आप स्टार्टर मोटर को क्रैंक करते रहते, क्रैंक करते रहो। आप सोचते अब स्टार्ट हो जाएगा, अब स्टार्ट होगा, लेकिन फिर भी आपको खाली क्रैंकिंग होता है इंजन और स्टार्ट नहीं होता। तो इसी कारण हीट होने के कारण ये क्या होता है, स्टार्टर मोटर बर्न हो गया फ्रेंड। ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब एंड फॉलो करें। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो।